हाय गाइस, ये मैंने गन मंगाई है, एयर गन शॉप क्लब से ऐप से। इसका अनबॉक्सिंग कर रहे हैं अभी। पहले से मंगाई है, अभी खोल रहा हूँ, अभी बता रहा हूँ मैंने पहले खोला है। ये ऐसा बॉक्स आता है। ये 1128 में पड़ी मुझे, ये गन 1128 में पड़ी शॉप क्लब से। मेटल है, फुल मेटल गन है, बेस्ट गन है। सीरीज 2, एयर गन सीरीज 2 नाम है। ये पैलेट है, पैलेट यूज़ की है मैंने, बहुत अच्छी गन है।